पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप अवपातर रूप नहीं पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर रही तेज आसंता 24 घंटा भितर यह तीव्र अवपातर रूप नेबाकू जाउथबा आकलन करिछि पाणीपाग विभाग। ओडिशा अपेक्षा आंध्र प्रदेश उपरे एहार अधिक प्रभाव पड़िबो। दक्षिण दक्षिण पूर्व दिगरे विशाखापट्टना ठारू एहा 430 किलोमीटर दूर में गति करुथबा पाणीपाग विभाग तरफରୁ पूर्वानुमान करा जायछि। एबडे आजिठू दक्षिण और उपकूल ओडिशा रे प्रबल वर्षा नहीं पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। अक्टोबर 14 रे आउ एक लघुचाप होइपारे। आसंता 12 और 13 रे दक्षिण उपकूल उत्तर उपकूल और उत्तर आभ्यंतरीण ओडिशार 7 जिला पई येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। गजपति गंजाम पुरी रायगड़ा जगतसिंहपुर मालकानगिरी कोरापुट में प्रबल वर्षा नहीं संभावना। 13 तारीख में गजपति गंजाम पुरी रायगड़ा कोरापुट जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं आकलन कर विशेषकर उपकूलवर्ती जिलागुड़िक अधिक वर्षा हो। यह समय ओडिशा उपकूल में घंटा प्रति 45 ରୁ 55 किलोमीटर बेगर पवन बोहिबा सहित समय समय 65 किलोमीटर पवन बोहीपे। एणु 11 ରୁ 13 तारीख जाए समुद्र भितर को न जावाकू कहुଯାଇଛି।